Hello guys, welcome to the YouTube channel Sai Edu Farm. Today we are going to start with multiple choice questions of parental products. So, as you all know that sterile products, they come under two categories, that is parental products and ophthalmic products. So we will be seeing. So first question is, sterile products are free from. So as you see, here options are pyrogens, microorganisms, particulate matter, and all of the above. So the answer will be all of the above, because the sterile products, they should not have any type of foreign material like microorganisms. Then what are pyrogens? Pyrogens are lipopolysaccharidal metabolite products of microorganisms. So they should also be non-present, and particulate matter or any type of foreign matter should also be not present. So answer will be what? So the answer will be all of the above. Second question is, following is mercury containing antimicrobial compound. So this is this question is from the additives of sterile products. So thiomersal, benzalkonium chloride, benzethonium chloride, and all of the above. Here, don't be confused from all of the above, because in this you can see that benzalkonium chloride and benzethonium chloride, these both are quaternary ammonium compounds. But thiomersal is the example of mercury containing compound. So answer will be A, that is thiomersal. Dope test is used for the validation of autoclave, HEPA filter, oven, and none of the above. What is dope test? What is the full form of DOPE? Dioctyl phthalate test. So as we had already studied, that DOPE test is used for the validation of HEPA filter. What is HEPA? High efficiency particulate air filter. ठीक है, तो basically इसमें क्या किया जाता है DOPE test में? DOPE test में ये होता है कि आप HEPA filter से ये check करते हैं कि DOPE जो है ये हेपा फिल्टर इसको रोक पाया है कि नहीं. ओके, सो अगर इसकी प्रेजेंस है, इसका मतलब ये है कि मतलब क्रॉस करने के बाद अगर प्रेजेंस है तो इट मींस कि फिल्टर ने प्रॉपरली वर्क नहीं किया है. ओके, सो दिस इज डन, दिस इज यूज्ड फॉर द वैलिडेशन ऑफ हेपा फिल्टर. और हेपा फिल्टर बेसिकली लैमिनार एयर फ्लो में यूज किया जाता है. Question number four is, following method is not used for the sterilization of thermolabile drugs. यहाँ पर ध्यान रखिएगा, not word use किया जा रहा है. Okay, so what you have to do is you have to see what are the methods given. Moist heat sterilization, dry heat sterilization, दोनों में heat word है. Okay, तो ये दोनों methods जो हैं ये use नहीं होंगे for थर्मोलबाइल ड्रग्स. थर्मोलबाइल का मतलब होता है ऐसी ड्रग्स जो कि हीट सेंसिटिव होते हैं, हीट से डिग्रेड हो जाते हैं. तो यहां पर आंसर क्या होगा? यहां पर आंसर होगा आपका बोथ. बोथ मतलब मॉइस्ट हीट स्टेरिलाइजेशन भी होगा और ड्राई हीट स्टेरिलाइजेशन भी होगा. फाइन, नेक्स्ट इज, फॉलोइंग इज आइसोटॉनिक सोल्यूशन. सो इसमें चार ऑप्शन है, आप देख सकते हो. थ्री जो ऊपर के थ्री है, 0.9% W/V सोडियम क्लोराइड सोल्यूशन, ये करेक्ट है. 5% एक्सट्रोज भी करेक्ट है. और दोनों का हाफ हाफ लेके जब हम एड करते हैं, दैट इज 2.5% एक्सट्रोज एंड 0.45% सोडियम क्लोराइड, तो ये भी करेक्ट है. तो इसमें आंसर होगा ऑल ऑफ द अबव. Following is the preservative used in large volume parenterals. इसमें आप देखिए, इसमें तीन preservatives के नाम दिए हुए हैं. ये एक tricky question है, क्योंकि large volume parenterals में हम preservative नहीं add करते हैं. क्यों नहीं add करते हैं? क्योंकि preservative जो है, अगर ज्यादा quantity में add होगा तो हमारे लिए toxic होगा. तो यहाँ answer होगा none of the above. The number of particles permissible of 25 micrometer size in per ml parenteral is. इसका आंसर है 5.
क्योंकि इसमें अगर आप देखेंगे तो पार्टिकुलेट मैटर में एक जो रेंज दी हुई है उसमें 25 माइक्रोमीटर साइज के सिर्फ 5 परमिटेड है। नेक्स्ट आता है लार टेस्ट। तो लार टेस्ट क्या होता है और किस लिए यूज किया जाता है? तो इसमें तीन ऑप्शंस है, क्लैरिटी टेस्टिंग, पायरोजन टेस्टिंग, लीकर टेस्टिंग एंड एसिड। इसका आंसर है पायरोजन टेस्टिंग। अगर इसके डिटेल में जाएं तो लाल का फुल फॉर्म है लिम्युलस एमिबोसाइट लाइजेट टेस्ट। और ये लाइजेट होता क्या है? इट इज एक्वस एक्सट्रैक्ट ऑफ ब्लड सेल्स फ्रॉम हॉर्स शू क्रैब। हॉर्स शू क्रैब का अगर हम साइंटिफिक नेम देखें तो वो होता है लिम्युलस पॉलीफिनस। तो इसी एक क्वेश्चन से आपके और भी दो क्वेश्चन बनते हैं, हो सकता है आपसे पूछा जाए कि हॉर्स शू क्रैब क्या है और उससे जो हम लाइजेट लेते हैं वो कौन सा टेस्ट में यूज होता है। तो बेसिकली ये पैराजन टेस्टिंग के लिए होता है और इसका प्रोसीजर ये होता है कि इस लाइजेट को लिया जाता है और जब ये माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के साथ कंबाइन होते हैं मतलब उनकी प्रेजेंस में एक जेल फॉर्म करते हैं। अगर जेल फॉर्म हुआ मतलब पायरोजन प्रेजेंट है, जेल फॉर्म नहीं हुआ मतलब पायरोजन एब्सेंट है। इसके अलावा एक रैबिट टेस्ट और होता है जो पायरोजन टेस्टिंग के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट आता है कल्चर मीडिया। नेक्स्ट क्वेश्चन इज कल्चर मीडिया विच कंटेन्स रिसर्च यूरिन एज इंडिकेटर। सो अगर आपने पढ़ा होगा स्टेरिलिटी टेस्टिंग तो वहां हम पढ़ते हैं कल्चर मीडिया। तो कल्चर मीडिया तीन टाइप के हमने पढ़े हैं, फ्लूइड थायोग्लाइकोलेट मीडियम, ऑल्टरनेटिव फ्लूइड थायोग्लाइकोलेट मीडियम एंड सोयाबीन एसिड मीडियम। तो इन तीनों में से किसमें रेसेस यूरिन होता है? तो इसका आंसर है फर्स्ट, दैट इज फ्लूइड थायोग्लाइकोलेट मीडियम बिकॉज इट कंटेन्स रेसेस यूरिन। रेसेस यूरिन जो है एक ऑक्सीडेशन रिडक्शन इंडिकेटर होता है जो कि कल्चर मीडिया ए जो फ्लूइड थायोग्लाइकोलेट है उसमें प्रेजेंट होता है, बट ऑल्टरनेटिव और सोयाबीन में ये प्रेजेंट नहीं होता है। फॉलोइंग इज द मेथड ऑफ स्टेरिलिटी टेस्टिंग। सो यहाँ पर जो दो मेथड दिए हुए हैं, मेम्ब्रेन फिल्ट्रेशन मेथड एंड डायरेक्ट इनोक्यूलेशन मेथड। तो अगर आपको याद होगा तो जो आईपी का स्टेरिलिटी टेस्टिंग मेथड है उसमें दोनों मेथड हम पढ़ते हैं, तो इसमें आंसर होगा बोथ। So this was part one of MCQ parental products. Next part के साथ हम आपसे फिर मिलेंगे। Hope आपको ये video अच्छा लगा होगा और do like, share and subscribe the channel Sai Edu Pharma. Thank you so much.